بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم اس اجلاس کے معزز صدر فضیلۃ الشیخ عبد السلام سلفی صاحب حفظہ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی مجلس میں موجود تمام ہی معزز علماء شرکائے اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتا ہوں جس کی توفیق سے آج کے اس عظیم الشان اور تاریخی اجلاس میں ان اہل علم کے درمیان شرکت کی سعادت مجھے حاصل ہوئی اور اس کے بعد میں آئی سی کے تمام ذمہ داران کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں خصوصاً فضیلت الشیخ کفایت اللہ ثنا بن صاحب حفظہ اللہ زید بھائی اور آپ کی ساری ٹیم کو کہ آپ نے ایک ایسے موضوع پر اس تاریخی کانفرنس کا انعقاد کیا ہے کہ یہ موضوع دو وجوہات کی بنا بڑی اہمیت کا حامل ہے پہلی وجہ تو یہ ہے اسلام کا نظام تجارت اس موضوع کا تعلق معاملات سے اور معاملات دین کا وہ حصہ ہے وہ جز ہے وہ شعبہ ہے جس پر بہت کم بولا جاتا ہے جبکہ کتاب و سنت کی روح سے اگر دیکھا جائے عقائد کی طرح عبادات کی طرح معاملات کا بھی دین میں بڑا مقام ہے اور بڑی اہمیت ہے دوسری بات یہ موضوع اس لیے بھی اہم ہے اسلام کا نظام تجارت کہ پچھلے چند سالوں میں پونزی اسکیمیں چلانے والے بعض دھوکے بازوں نے اپنے ناجائز کاروبار کو اسلام کا لیبل لگا کر حرام کو حلال کرنے کی کوشش کی نتیجے میں اسلام کے نام پر لوگوں کی زندگی کے سرمائے لوٹے گئے مذہب اسلام کی توہین کی گئی اور جس کے نتیجے میں بعض ضعاف الایمان لوگ یا لبرل قسم کے لوگ اسلام سے ہی بدزن ہوئے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ہم سے یہ کہا تھا مال کے حوالے سے بزنس کے حوالے سے تجارت کے حوالے سے وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا کہ اپنے مال کو سفیہوں کے حوالے مت کرو وہ مال جس پر تمہاری زندگی کا انحصار وہ مال جس پر تمہاری معیشت کا انحصار ہے وہ مال جس پر تمہارے نظام اقتصاد کا انحصار ہے یہ مال سفیہوں کے حوالے مت کرو
احمقوں کے حوالے مت کرو، بے وقوفوں کے حوالے مت کرو۔ سفی کون ہے جو مال میں تصرف کرنا نہیں جانتے، اس مال کی منفعت کو بڑھانا نہیں جانتے۔ ہم نے ایسے سفیہوں پر، انہوں نے حرص و حوث کے جال ہمارے سامنے بچھائے، اور ہم نے ایسے سفیہوں کے حوالے اپنا مال کیا، ایسے احمقوں کے حوالے اپنا مال کیا جو کاروبار نہیں جانتے یا جن کے پاس کاروبار نہ تھا۔ نتیجے میں بلا مبالغہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پوری ایک نسل کا سرمایہ لٹ گیا، پوری ایک نسل کا سرمایہ لٹ گیا۔ اور اس صورتحال نے یہ سوال پیدا کیا کہ کیا مسلم امہ اسلام کے نظام تجارت کو نہیں جانتی ہے؟ کیا مسلم تاجران اسلامی تجارت کے اصولوں سے نا واقف ہے کہ پوری کی پوری امت دن کی روشنی میں، دن کے اجالے میں اس طرح لوٹی گئی؟ مذہب کے نام پہ لوٹی گئی، دین کے نام پہ لوٹی گئی، اسلام کے نام پر لوٹی گئی، اور غیر سودی کاروبار کے نام پر۔ اس لیے محترم بھائیوں، ان دو وجوہات کی بنا میں سمجھتا ہوں کہ پوری ایک کانفرنس کا، پوری ایک روزہ پروگرام کا اس موضوع پر منعقد ہونا یہ خوش آئین اقدام ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے تجارت وہ پاکیزہ معاملہ ہے جو پاکیزہ مقاصد کو لیے ہوئے طرفین کی رضا مندی سے منفعت کا تبادلہ یوں ہوتا ہے کہ جس میں نہ ضمیر بیچا جاتا ہے، نہ ایمان کا سودا ہوتا ہے، نہ انسانی قدریں پامال ہوتی ہیں، نہ اپنے فائدے کے لیے دوسروں کا نقصان کیا جاتا ہے۔ اس لیے بھائیوں، دین اسلام میں تجارت کی بڑی اہمیت ہے۔ ویسے انسانی زندگی میں قصبے معاش کے چار وسائل ہیں: تجارت، زراعت، صنعت و حرفت، اور محنت و مزدوری۔ ان چاروں میں تجارت کی فضیلت اور خصوصیت ہی کچھ الگ ہے، اور اس کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر کئی آیتوں میں تجارت کو عبادت کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ بڑی بڑی عبادتوں کے ساتھ تجارت کا تذکرہ قرآن میں آپ پائیں گے۔ آپ سورہ قریش پڑھیے، لِإِيلَافِ قُرَيْش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ۔ قریش کے لوگ سال میں ان کے دو تجارتی قافلے جایا کرتے تھے، کبھی یمن کبھی شام، کبھی موسم گرما میں کبھی موسم سرما میں۔ اللہ نے ان کی اس تجارت کا ذکر کرنے کے بعد کہا، تمہاری تجارت ہے، تجارت کر رہے ہو، تجارت پھل رہی ہے، پھول رہی ہے، پھیل رہی ہے، تو پھر شکر گزاری میں عبادت کرو۔ عبادت، تجارت کے ساتھ عبادت ہونی چاہیے۔ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ۔ سورۃ الجمعہ میں جہاں آداب جمعہ کا تذکرہ ہوا، وہاں صلاۃ الجمعہ کے ساتھ تجارت کا تذکرہ۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ۔ نماز ہو جائے، اللہ کی زمین میں پھیل جاؤ، تجارت کرو۔ صلاۃ الجمعہ کی عبادت کے ساتھ تجارت کا تذکرہ، حج جیسی عبادت کے ساتھ تجارت کا تذکرہ۔ اللہ نے کہا، لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ۔ تم پر کوئی حرج نہیں کہ حج کرتے ہوئے، مناسک حج ادا کرتے ہوئے، ساتھ ساتھ بزنس بھی کرتے جاؤ، تجارت بھی کرتے جاؤ۔ مینا میں وقوف کیے ہوئے ہو، وقوف مینا بھی ہو، بزنس بھی ہو۔ عرفہ میں وقوف کیے ہوئے ہو، وقوف عرفہ بھی ہو، بزنس بھی ہو۔ مزدلفہ میں رات گزار رہے ہو، رات گزارو بھی ہو، بزنس بھی کرو۔ حج کے ساتھ تجارت کا تذکرہ۔ سورہ مزمل جب ہم پڑھتے، سورہ مزمل میں تہجد کے ساتھ تجارت کا تذکرہ۔ اللہ نے کہا کہ تہجد میں ذرا تخفیف کر لو، تاکہ وہ لوگ جو تجارت میں مشغول ہیں ان کو مشقت نہ ہو۔ وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ۔ تو غور کیجئے، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں تجارت کو کئی آیتوں میں عبادت کے ساتھ ذکر کیا، اور ان آیتوں میں غور طلب دوسرا پہلو یہ ہے کہ اللہ نے ان سبھی آیتوں میں تجارت کو فضل اللہ سے تعبیر کیا، تجارت کو فضل اللہ سے تعبیر کیا، کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے۔ جب تجارت اللہ کا فضل ہے، تو اللہ کے فضل کو پانے میں مسابقت ہونی چاہیے، اللہ کے فضل کو پانے کی کوشش ہونی چاہیے، اللہ کے فضل کو پانے کی جستجو ہونی چاہیے، اللہ کے فضل کو پانے میں مساہمت ہونی چاہیے۔
تو اللہ نے کئی آیتوں میں تجارت کو اپنے فضل سے تعبیر فرمایا ہے. محترم بھائیو, مذہب اسلام نے تجارت کے سلسلے میں ایسی اعلیٰ اخلاقی تعلیمات دی ہیں کہ واللہ اگر کوئی تاجر ان تعلیمات کا لحاظ کر کے تجارت کرے ایمانداری کے ساتھ, دیانتداری کے ساتھ, راست بازی کے ساتھ, سچائی کے ساتھ, تو آپ جانتے ہیں وہ کن کی صفوں میں کھڑا ہوتا ہے. وہ ایک سچا تاجر, ایک ایماندار تاجر, یہ ان لوگوں کی مسابقت کر رہا ہوتا ہے جو اللہ کے روزے دار بندے ہیں, جو اللہ کے تہجد گزار بندے ہیں, جو راتوں میں اٹھ کر گریہ و زاری کرنے والے بندے ہیں, ان کی مسابقت کر رہا ہوتا ہے. یا بالفاظ دیگر یوں کہیے, جن مقامات کو عبادت سے پایا جاتا ہے, ایک عابد جن مقامات کو عبادت کے ذریعے پاتا ہے, ایک تہجد گزار جن مقامات کو تہجد سے پاتا ہے, ایک روزے دار جن مقامات کو روزوں کے ذریعے پاتا ہے, ان مقامات کو ایک تاجر اپنی ایماندارانہ تجارت کے ذریعے پا لیتا ہے. اسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ میں بیان فرمایا, التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء, التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. وہ تاجر جو سچ بولتا ہو, سچا ہو, امانت دار ہو, سچائی سے بزنس کرتا ہو, وہ جنت الفردوس میں انبیاء کے ساتھ ہوگا, شہداء کے ساتھ ہوگا اور صدیقین کے ساتھ ہوگا. جہاں ہماری تہجد رفاقت نبوی کا حقدار بناتی ہے, جہاں ہمارے روزے رفاقت نبوی کا حقدار ہمیں بناتے ہیں, وہی ہمارا کاروبار, ہمارا بزنس بھی ہمیں رفاقت نبوی کا حقدار بناتا ہے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جہاں احادیث میں سچائی کی جتنی فضیلت آئی ہے, سچائی کی جتنی فضیلت آئی ہے, وہاں سچ بولنا اتنا مشکل بھی ہوتا ہے. سچ بولنا چونکہ مشکل ہوتا ہے, اسی لیے اس کی بڑی بڑی فضیلتیں بتائی گئی ہیں. سچوں کے درمیان رہ کر سچ بولنا آسان ہوتا ہے, لیکن جب سارا مارکیٹ جھوٹ بول رہا ہو, جھوٹ بولنے والوں کے درمیان رہ کر سچ بولنا یہ بڑی عظمت کی بات ہے. سارا مارکیٹ دھوکے کی بنیاد پہ چل رہا ہو, وہاں ایمانداری کا ثبوت دینا بڑی عظمت کی بات ہے. حضرات, قرآن اور حدیث کی تعلیمات یہ ہے کہ تجارت یہ ہمارا ایمان ہے, تجارت یہ ہماری امانت ہے, تجارت یہ ہماری دیانت ہے, تجارت یہ ہمارا تقویٰ ہے, تجارت یہ ہماری خشیت ہے, تجارت بتاتی ہے کہ خوف الہی میں ہم کہاں کھڑے ہیں. تجارت سے آدمی کے ایمان کا معیار, ایمان کے معیار کا پتہ چلتا ہے, اللہ پر اس کا جو یقین ہے اس کے یقین کا پتہ چلتا ہے. امام اہل سنت والجماع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک خاتون آئی, آ کر اس نے سوال کیا, کہا کہ اے امام اہل سنت, میں کپڑا بنا کرتی ہوں, چراغ کی روشنی میں کپڑا بنتی ہوں, اور جب کبھی چراغ میں تیل ختم ہو جاتا ہے تو میں پھر چاند کی روشنی میں باقی کپڑا بنتی ہوں. مجھے آپ سے پوچھنا یہ ہے امام اہل سنت, کہ یہ کپڑا جس کے بعض حصے کو میں نے چراغ کی روشنی میں بنا ہے اور بعض حصے کو چاند کی روشنی میں بنا ہے, جب اس کپڑے کو بیچنے کی باری آئے تو کیا خریدار کے لیے مجھے یہ بتانا ضروری ہو جاتا ہے کہ کپڑے کا کتنا حصہ میں نے چراغ کی روشنی میں بنا ہے اور کپڑے کا کتنا حصہ میں نے چاند کی روشنی میں بنا. سوال سے سوال پوچھنے والی کا تقویٰ واضح تھا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس سوال کو سن کر جواب دینے کے بجائے بہت متاثر ہوئے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا, او بھلی خاتون, پہلے یہ تو بتا تم کون ہو, کس گھرانے سے تمہارا تعلق ہے, کس خاندان سے تمہارا تعلق ہے کہ دین کے سلسلے میں اس نزاکت اور اس باریکی کا خیال. خاتون نے کہا کہ اے امام اہل سنت, میں بشر الحافی کی بہن, میں بشر الحافی کی بہن ہوں. تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا, اے بشر الحافی کے گھر والوں, یہ تمہیں لوگوں کے تقوی کا معیار ہو سکتا ہے,
ये तुम्ही लोगों के तकवे का मेयार हो सकता है कि अल्लाहु अकबर दीन के सिलसिले में इतना लिहाज कि चांद की रोशनी में बुना हुआ कपड़ा कितना है और चराग की रोशनी में बुना हुआ कपड़ा कितना। इस तरह हजरात तिजारत ये हमारा ईमान है और वही तिजारत ये हमारे अखलाक, तिजारत ये हमारे अखलाक है। तिजारत बताती है हम अखलाक में कहां खड़े हैं, अखलाक में हमारा मेयार क्या है, तिजारत हमारा हमारे किरदार का सांचा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रहीम अल्लाह रजुलन समहन इदा बाअ समहन इदा इश्तरा समहन इदा इक्तसा। आपने कहा अल्लाह की रहमत हो उस बंदे पर, अल्लाह की रहमत हो उस बंदे पर जो बड़ा फरार दिल होता है, कोई चीज बेचे तब भी, कोई चीज खरीदे तब भी, अपने हक का मुतालबा करे तकाजा करे तब भी। अल्लाह की रहमत हो उस बंदे पर जो फरार दिली का मामला करता है। मतलब यह है कि तिजारत बताती है कि हम अखलाक में हमारा मेयार क्या और अखलाक में हम कहां खड़े, और फरार दिली का मतलब क्या है, तिजारत में फराग देने का मतलब क्या है, बेचते हुए खरीदते हुए अपने हक का तकाजा करते हुए। फर्ज करो आप कभी मार्केट गए हैं, बाजार गए हैं, आपको तरकारी खरीदनी है, बड़े बड़े ताजिर बैठे हैं, तरकारी आला किस्म की है, सच है, लेकिन देखो इसी मार्केट में जहां बड़े बड़े तरकारी के ताजिर हैं, जिनके सामने शानदार तरकारी रखी हुई है, वहीं आपको एक बूढ़ा नजर आता है, एक बूढ़ी नजर आती है, 80 साल की उम्र है, 80 साल की उम्र है, आराम करने की उम्र में ये कमाने की जुस्तजू कर रहा है। और कमा किस लिए रहा है, अपनी जायदाद को बनाने बढ़ाने दौलत को बढ़ाने के लिए नहीं, अपने पेट को भरने के लिए। और उसके सामने तो सरमाया मौजूद है, क्या कुछ सूखे बैगन है, कुछ सड़े हुए टमाटर हैं, कुछ खराब हो चुकी तरकारी है। इस बड़े मार्केट में इन बड़े कारोबारियों के सामने इस कमजोर ज़ईफ ताजिर और उसके सरमाए की क्या हैसियत, लेकिन उसकी सूरत हाल अगर आप साहिब ईमान हैं, आप अगर साहिब ईमान हैं और इस किरदार के हामिल हैं जिस किरदार को लिसान नबूवत में कहा समहन इदा बा समहन इदा इश्तरा समहन इज़ा तसा, जब खरीदता है तो फराग दिली के साथ, बेचता है तो फराग दिली के साथ, आपका जमीर आपको ये सबक, ये आपकी जमीर की आवाज होनी चाहिए कि आज चलो हर दिन हम हमेशा मेयारी तरकारी खरीदते हैं, बड़े बड़े कारोबारियों से खरीदते हैं, आज इस बूढ़े ताजिर से भी खरीद लेते हैं, आज इस बूढ़े ताजिर से भी खरीद लेते हैं, उससे खरीदो वो कमाने के लिए नहीं, वो बस अपना पेट भरने के लिए और आराम करने की उम्र में मेहनत कर रहा है। हजरात इस्लाम ने तिजारत को ऐसे उसूलों पर उस्तवार किया है, निजाम तिजारत को, जहां दूर दूर तक आपको खुदगर्जी नजर नहीं आएगी, इस्तेहसाल नहीं है इस्लाम के निजाम तिजारत में। आज सारा मार्केट देख लो, मार्केट में खुदगर्जी ही खुदगर्जी होती है, गरीबों का इस्तेहसाल होता है, मगर इस्लाम ने तिजारत और बिजनेस के जो उसूल पेश किए हैं, यहां दूर दूर तक खुदगर्जी का कोई अमल दखल नहीं, यहां हमदर्दी ही हमदर्दी है, यहां गमखारी ही गमखारी है, यहां खैरखाही ही खैरखाही है, यहां जहां हर शख्स को, खरीदार को भी, मुश्तरी को भी, बाए को भी अपनी भलाई का सोचना है, वहीं सामने वाले की भलाई का भी सोचना है। आपने हदीस में वो वाकिया पढ़ा है और बारहा सुना है कि एक मोमिन जब खरीदो फरोख्त करता है, उसके दिल में जहां मनपात कमाने की, अच्छी से अच्छी चीज खरीदने की एक तड़प होती है, वहीं जिस बाए से वो खरीद रहा है उसकी खैरखाही का जज्बा भी उसके दिल में मौजज़न होता है। अल्लाह अल्लाह, जिंदगी में कभी भी किसी की मजबूरी से फायदा उठाना ये मोमिनाना किरदार नहीं हो सकता। आप मजबूर थे,
आपकी मजबूरी में मैंने आपकी कीमती चीज को सस्ते दामों खरीद लिया और मैं खुश हो जाता हूँ। अरे इतनी कीमती चीज इतने सस्ते दामों मिल गई, मुझे मालूम है कि आपने बेचा है मजबूरी में, मजबूरी में कीमती चीज को सस्ते दामों आपने बेच डाला है। मैं अच्छा इंसान नहीं, अगर मुझे आपकी मजबूरी का इल्म है और उस मजबूरी का इल्म रहकर भी मैं आपकी इस महंगी चीज को सस्ते दामों खरीदता। अस्हाबे रसूल को पढ़िए रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाईन, अल्लाह अल्लाह, मार्केट में तिजारत और कारोबार में उन्होंने ऐसे अखलाक पेश किए कि वल्लाहिल अज़ीम ऐसे अखलाक बिजनेस के मैदान में आप पूरी इंसानी तारीख में दिखा नहीं सकते। जरीर रबी अल्लाह अन्हु ने अपने गुलाम को भेजा कि जाओ घोड़ा खरीद लाओ। गुलाम गया घोड़ा खरीद के लाया और कीमत तय हुई 300 दिरहम। भोला भाला ताजिर था, भोला भाला बाए था, 300 रुपए में उसने वो घोड़ा बेच डाला और गुलाम उस घोड़े को उसके मालिक समेत लिए सहाबी रसूल हजरत जरीर के पास आया। कहा कि देखिए घोड़ा मैंने 300 दिरहम में खरीदा है। हजरत जरीर ने देखा कि घोड़ा बहुत उम्दा है, बहुत शानदार। हजरत जरीर ने कहा अल्लाह के बंदे इतना शानदार घोड़ा और तुमने 300 दिरहम में दिया है, नहीं मैं इसको 300 दिरहम में नहीं लेने वाला। आप जानते हैं बढ़ाकर कितनी कीमत दी, बढ़ाकर 800 दिरहम की कीमत थी। हजरत जरीर ने कहा तुम्हारा ये घोड़ा ये 800 दिरहम का है, 300 दिरहम में तुम बेचकर जो है धोखा खा रहे थे। आप दिखा सकते हैं तारीख में कभी ऐसा किरदार? अल्लाह अल्लाह, बुखारी शरीफ की वो मशहूर हदीस भी आपके इल्म में होनी चाहिए। तिजारत जब इस्लामी उसूलों के साये में होती है, तरफ़ैन एक दूसरे के कितने हमदर्द होते हैं, एक दूसरे के कितने खैरखा होते हैं और धोखेबाजी से कितने दूर होते हैं। सही बुखारी का वो मशहूर वाकिया अल्लाह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जमाने कदीम में एक बंदे ने दूसरे बंदे से जमीन खरीदी। जमीन खरीदने के बाद खुदाई कर रहा था, हुआ ये कि सोने का मटका निकल आया उस जमीन से, सीधे उस सोने के मटके को लिया और लेकर जिस बंदे से जमीन खरीदी थी उसके पास गया और जाके कहने लगा भाई जो जमीन मैंने आपसे खरीदी थी उसमें सोने का यह मटका निकल आया है, मैंने आपसे सिर्फ जमीन खरीदी थी, ये सोना आपका है ये मटका आपका। वो कहने लगा नहीं भाई, मैंने जमीन और जमीन के अंदर जो चीजें हैं सारी मैंने आपको बेची थी, ये मेरा नहीं ये आपका है। ये कह रहे आपका है, वो कह रहे आपका है और सोने से भरा हुआ मटका। दुनिया में हमेशा झगड़े ये मेरा है ये मेरा है, झगड़े हमेशा यूं होते हैं। आपने कभी कहीं ये झगड़ा देखा है? वो कह रहा हो ये तुम्हारा है, वो कह रहा हो कि तुम्हारा। इस्लाम के इस्लामी निजाम के जेरे साया इस्लामी तालीमात की रोशनी में जब कारोबार होता है तिजारत होती है तो सुभान अल्लाह इस्तेहसाल नाम की कोई चीज नहीं, खुद गर्जी नाम की कोई चीज नहीं, सारे मामलात नुस्खो खैर काई पे मबनी होती। इसीलिए भाइयों एक ईमानदार ताजर, एक अमानतदार ताजर, एक रास्तबाज ताजर वो सिर्फ पैसा नहीं कमाता है, वो पैसे से बढ़कर इंसान कमाता है। और याद रखो पैसा जिंदगी का मैल है, पैसा जिंदगी का मैल है, पैसा कमाना कोई कमाल नहीं। आप सच्चे ताजिर तब हैं कि पैसे के साथ साथ इंसान कमाओ, आप सच्चे ताजिर तब हैं कि पैसे से ज्यादा आप इंसान कमाओ और जिससे भी आपने मामला किया हो वो गवाही दे कि ये बंदा इस जैसा मैंने नहीं देखा, इसकी सच्चाई इसकी खैरखाही। आपके साथ मामला करने वाला हर बंदा ये गवाही दे तो फिर आप सच्चे ताजिर हैं। पैसा कमाना कोई कमाल नहीं, इंसान कमाना असल कमाल है। और हजरात इस्लाम ने तिजारत के हवाले से जो उसूल पेश किए, जो तालीमात दी, इन तालीमात में दूर दूर तक झगड़े तनाजात खुसूमात दूर दूर तक नजर नहीं आते। क्यों जानते हैं? इसलिए कि इस्लाम ने हर तरह की बेईमानी धोखा दही डंडी मारना नाप तोल में कमी करना इन सब पर इस्लाम ने रोक लगाई है, जिसके नतीजे में झगड़े होने का सवाल ही नहीं है।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर मार्केट से हुआ, देखा कि गल्ले का एक ढेर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ढेर में हाथ डाला, अंदर गल्ला भीगा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये क्या माजरा? वो बाए ने कहा, अल्लाह के नबी, रात बारिश हो गई थी, गल्ला भीग गया था। आपने कहा अगर गल्ला भीग गया था उस भीगे गल्ले को ऊपर क्यों नहीं रखा तुमने? आपने कहा मन गश्शना फलीसा मिन्ना, जो हमें धोखा दे वो हम में से नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सच बोलकर और किसी भी चीज में मौजूद ऐप को बताकर अपना नुकसान कर लो, उस नुकसान में भी बरकत होती है, बमुकाबिल उस झूठ के जिस झूठ से आप फायदा कमाते हो वो फायदा बेबरकत होता है। और ताहम इंसान फिर भी बशर बशर है, इंसान इंसान है, बिजनेस में कारोबार में कभी ना कभी कहीं ना कहीं चूक हो ही जाती है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताजिर हजरात को एक तालीम इस बात की भी दी है कि जब तिजारत में आमदनी होती है, कुछ पैसे कमाते हो, तो आपने कहा शुबू बयाकुम बिस्सदका, अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा सदका कर दिया करो। ये हर ताजिर को ये बात मद्देनजर रखनी चाहिए, हम बशर हैं, कहीं ना कहीं कुछ कोताहियां बिजनेस में हो जाती हैं, कभी गलत बयानी हो गई, कभी झूठ जबान से गैर इरादी तौर पे निकल गया। कफारे का रास्ता में बताया गया कि आमदनी का कुछ हिस्सा सदका कर दिया करो, शुबू बैअकुम बिस्सदका। और हजरात, इस्लाम के निजाम तिजारत के जो महासिन है उसमें से एक बात यह भी कि इस्लाम ने हमेशा फर्द की मसलिहत पर बाजार की मसलिहत को मुकदम रखा, फर्द के फायदे पर सोसाइटी के फायदे को मुकदम रखा है, फर्द की मनफात पर बाजार की मनफात को मुकदम रखा। जहां बिजनेस में कारोबार में दो मसलिहतों में टकराव हो, एक तरफ एक फर्द और एक शख्स की मसलिहत हो, एक तरफ पूरे समाज और मुआशरे की मसलिहत हो, तो इस्लाम कहता है कि बाजार की मसलिहत और सोसाइटी की मसलिहत, समाज की मसलिहत मुकदम होगी। इसीलिए इहतिकार यानी जखीरा अंदोजी करने को नाजायज करार दिया गया। चीज आपकी है और आप चाह रहे हैं कि अभी मैं इसको मार्केट में ना लाऊं ताकि जब कीमतें बढ़ जाए तो तब मार्केट में अच्छे दाम में बेच सकूं, जबकि वो चीज ऐसी है कि मार्केट में नापैद है और जरूरत है लोगों को उस चीज की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐसी सूरत में आपको अपने मनफात की, अपने मफाद की कुर्बानी देनी पड़ेगी और अपने मफाद की कुर्बानी देकर मार्केट में उस चीज को लाना पड़ेगा। आपने कहा ला यहतकिरु इल्ला खातिर, आपने कहा कि जखीरा अंदोजी करने वाला खताकार है, जखीरा अंदोजी करने वाला गुनहगार है, जखीरा अंदोजी करने वाला गलती कर रहा होता है। तो इस तरह इस्लाम के निजाम तिजारत में फर्द की मनफात पर बाजार की मनफात, फर्द की मसलहत पर समाज और मुआशरे की मसलहत हमेशा मुकदम हुआ करती है। आपने पार्टनरशिप के बारे में सुना, इस्लाम में पार्टनरशिप जायज है शराइत के साथ, लेकिन कुरान मजीद ने उस सिलसिले में एक बात यह जरूर कही, इशारा जरूर दिया कि पार्टनरशिप जायज है सही, लेकिन आमतौर जैसे पेशरो मुकर्रर ने भी कहा, कुरान कहता है कि पार्टनरशिप के कारोबार में ईमानदारी और अमानतदारी के साथ चलने वाले पार्टनर बहुत कम होते हैं। अल्लाह ने सूरह सआद में कहा وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَّا कि अक्सर पार्टनर ऐसे होते हैं और अक्सर शुरकाए तिजारत ऐसे होते हैं जो एक दूसरे पर जुल्म करते हैं, एक दूसरे पर ज्यादती करते हैं, एक दूसरे की हद तस्फी करते हैं। ईमानदारी और अमानतदारी के साथ पार्टनरशिप को निभाकर चलने वाले आप बहुत थोड़े हैं। वह कलीलुम माहुम, और ऐसे तो बहुत थोड़े हैं। अब जैसा कि आपने पेशरो मुकर्रीन से भी सुना, और हजरात मोमिन की तिजारत में एक मोमिन जब तिजारत करता है, कारोबार करता है, तो वो सिर्फ पाने और कमाने का हौसला नहीं रखता। एक मोमिन तिजारत करते हुए, कारोबार करते हुए, वो कमाने के साथ साथ खोने का हौसला भी रखता है, खोने का हौसला भी रखता है, क्योंकि वो
मुकद्दर पर ईमान रखता है, उसका ईमान उसे ये बताता है, सिखाता है कि रिस्क का मामला मुकद्दर के ताबे होता है। मुकद्दर में अगर रिस्क ना हो तो इंसान की सारी मेहनतें रहेगा, इंसान की सारी कोशिश के बावजूद उसे रिस्क नहीं मिलेगा। इसीलिए एक मोमिन जब तिजारत करता है, एक मोमिन जब कारोबार करता है, तो वो पाने के साथ साथ खोने का भी हौसला रखता है और खोते भी वो बहुत खुश होता है। इसलिए कि अल्लाह का कानून है, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वलजू वनक्स मिनल अमवाल वलअन्फुस वस्समरात। जिंदगी आजमाइश है, जिंदगी इम्तिहान है, और अल्लाह ने कहा हम जरूर तुम्हें आजमाएंगे, तुम्हारा इम्तिहान लेंगे। और जिंदगी में आजमाइशें जिन सूरतों में आती हैं वो क्या है, बिशैइन मिनल खौफ, हम तुम्हें खौफ के जरिए से आजमाएंगे, वलजू भूख के जरिए से आजमाएंगे, वनफ्स मिनल अमवाल वलअन्फुस मालों में कमी करके आजमाएंगे, जानों में कमी करके आजमाएंगे, फलों में कमी करके आजमाएंगे। ये अल्लाह का कानून है, ये अल्लाह का कानून है। इसलिए मुकद्दर पर ईमान रखने वाला ताजिर कमाने की जुस्तजू करता है, कमाने की कोशिश करता है, लेकिन अगर कमाने के बजाय उसे गंवाना पड़ जाए तो वो खोने का भी हौसला रखता। और आप बताइए कि जिस तिजारत को सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु की प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफबख्श तिजारत करार दिया था, वो कौन सी तिजारत? मोमिन दुनिया में जब खोता है ना, दुनिया में पाता है तो वो पाना एक नियामत है, लेकिन अगर मोमिन दुनिया में खोता है तो उसकी तिजारत वो आखिरत की तिजारत बन जाती है। दुनिया में खोता है आखिरत में पाने के लिए, दुनिया में वो नुकसान उसका होता है आखिरत के फायदे के लिए। सुहैब रूमी रजी अल्लाह वान सब कुछ गवा के गए थे, सब कुछ लुटा के गए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था रबिहा सुहैब रबिहा सुहैब। सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब की तिजारत बड़ी नफा बख्श हुई, सुहैब की तिजारत बड़ी नफा बख्श हुई। आप बताओ हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ने कौन सी तिजारत की थी जिसको आपने नफा बख्श? मक्के से निकले थे, मक्के वालों ने सब कुछ ले लिया था उनसे, सब कुछ छीन लिया था उनसे, अल्लाह के रास्ते में सब कुछ गवा कर गए थे वो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खोने को पाने से ताबीर करते हुए कहा रबिहा सुहैब रबिहा सुहैब। सुहैब की तिजारत कामयाब हो गई, सुहैब ने बड़ी नफा बख्श तिजारत की। इस तरह मोमिन मेहनत करता है, कोशिश करता है और मुकद्दर से राजी होता है, फायदा हो तो भी ठीक, नुकसान हो तो भी ठीक। और हजरात जाहिरी असबाब के साथ साथ, जाहिरी असबाब के साथ साथ मोमिन की तवज्जो मानवी असबाब से भी जरूर हुआ करती है। एक होता है हमारा मंसूबा, हमारी प्लानिंग, ये सब अपनी जगह बजा, लेकिन तिजारत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो मानवी असबाब जिक्र किए हैं, एक मोमिन जाहिरी असबाब के साथ साथ उन मानवी असबाब पे भी पूरी पूरी तवज्जो देता है। चुनाचे रिस्क का मामला है, शरीयत ने कहा रिस्क के मामले में अकीदे तवक्कुल का बड़ा किरदार है, अकीदे तवक्कुल का बड़ा किरदार है। आपने कहा लौ अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाह हक तवक्कुले लरज़क़कुम कमा यरज़ुकु तय्यिर तगदु खिमासन वतरूह बिताना। आपने कहा अल्लाह पर जैसे तवक्कुल करना चाहिए वैसे अगर तवक्कुल करोगे अल्लाह तुम्हें वैसे रोजी देगा जैसे वो परिंदों को रोजी देता है। तगदो खिमासा वतरूह बिताना, परिंदे सुबह घर घोंसलों से निकलते हैं खाली पेट होते हैं और शाम जब लौटते हैं भर पेट लौटते हैं। पता चला कि रिस्क का मामला तवक्कुल से जुड़ा हुआ है। जो अल्लाह के मुतवक्किल बंदे होते हैं, अल्लाह पर हर मामले में भरोसा करने वाले, अल्लाह उन पर रिस्क के दरवाजे खोलता है। और इन्हीं असबाब में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिया, अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिया, अल्लाह मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत दे दे। अहले इल्म ने लिखा कि ये हदीस ये जिंदगी के तमाम शोबों पर मुहीत है। जो भी शख्स सुबह सवेरे मेहनत शुरू करे,
कोई ताजिर सुबह सवेरे तिजारत शुरू करे, कोई तालिबे इल्म सुबह सवेरे पढ़े, सुबह सवेरे पढ़ना शुरू करे, कोई भी शख्स अपनी जिंदगी में सुबह के वक्त में मेहनत करे। रब्बुल इज्जत ने सुबह के वक्त को बाबरकत करार दिया है, प्यारे नबी ने सुबह के वक्त को बाबरकत करार दिया। अल्लाहुम्मा बारिक ली उम्मती फी बुकूरिया। इमाम अबू दाऊद ने जिक्र किया है हजरत सखर रजी अल्लाह अन्हु, हजरत सखर रजी अल्लाह अन्हु इस हदीस को मद्देनजर रखते हुए सुबह सवेरे अपनी तिजारत शुरू करते थे, और सुबह अपनी तिजारत शुरू करने की बरकत यह थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनके माल में उनकी दौलत में बड़ी फरावानी अता की। और हजरात आप अल्लाह के बंदों से जो मानवी असबाब हैं उन्हीं असबाब में से ये भी, आप जिस कदर अल्लाह के बंदों से बेनियाज होकर अल्लाह के मोहताज होंगे, बंदों से शाने इस्तेगना का सबूत देकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोहताज बनोगे, रब्बुल आलमीन उसी कदर आपको नवाजेगा। साद बिन रबी रजी अल्लाह अन्हु ने अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु से कहा, मेरे दो बिजनेस हैं, एक आप ले लो, मेरी दो बीवियां, एक को तलाक देता हूं, आप निकाह कर लो। सारी पेशकश जो हजरत अंसारी सहाबा ने जो कुर्बानियां मुहाजिरीन के हक में दी थी, हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु ने शुक्र अदा किया, कहा अल्लाह आपकी कारोबार में बरकत दे। वे बस का दुल्लूनी या लसूफ, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने कहा बस मुझे इतना बता दो कि मार्केट कहाँ है मदीने का। खाली हाथ मदीना गए थे और खाली हाथ उन्होंने बिजनेस शुरू किया। अल्लाह अकबर, जब ये उनके सामने पेशकश हो रही थी, एक बना बनाया बिजनेस आपके हवाले होगा, अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने शाने इस्तिगना का सबूत दिया और कहा कि नहीं नहीं, मैं मेहनत करके कमाऊंगा। बाजार कहाँ है बता दो, दुल्लूनी या रसूख, और बाजार जाके उन्होंने मेहनत शुरू की। आप जानते हैं कि अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु का शुमार अग्नियाए सहाबा में होता है, इतना माल उन्होंने कमाया, इतनी दौलत उन्होंने कमाई। जब उनकी वफात हुई, एक एक जौजा को 80,000 दिरहम, एक एक जौजा को 80,000 दिरहम मीरास में। तो हजरात रिस्क के सिलसिले में, तिजारत के सिलसिले में जाहिरी असबाब से ज्यादा ये जो मानवी असबाब होते हैं, अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर तवक्कुल, बंदों से शान इस्तगना, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद मांगना, दुआओं का सहारा लेना, सुबह के वक्त कारोबार शुरू करना, ये ऐसे मानवीय असबाब हैं कि जिनसे इंसान अपने बिजनेस को, अपने तिजारत को काफी तरक्की दे सकता है। आमतौर पर हमारी सारी तवज्जो जाहिरी असबाब पे होती है, जाहिरी असबाब भी जरूरी है, दुनिया अल्लाह ने असबाब पे कायम की है, जाहिरी असबाब के साथ साथ इन मानवी असबाब को भी अपनाना बहुत जरूरी होता है। बहरहाल रब्बुल इज्जत से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब जो यहाँ जमा हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब के जमा होने को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत जैसे उसने आज अपने इस घर में हम सबको यहाँ जमा किया, कल रोज क़ियामत हम सबको अपने फजल करम से जन्नतुल फिरदौस में इकट्ठा फरमाए। मैं गुफ्तगू के इख्तिताम पर शुक्र अदा करता हूँ IIC के तमाम जिम्मेदारों का, खुसूसन हमारे शेख किफायतुल्ला सनाबिली साहब का और उनकी सारी टीम का। आपने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया और बहुत अच्छे मौजू पर किया, जरूरत के मौजू पर किया। हम समझते हैं कि आज के प्रोग्राम के सामईन जो सुबह से 10 बजे से शरीक रहे और तमाम अहले इल्म के गिरां कदर खिताबात सुनते रहे, बहुत कुछ उन्होंने पाया होगा, बहुत कुछ उन्होंने हासिल किया होगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सब के इस मिल बैठने को कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।